शेर और कुत्ते की चालाकी। एक समय की बात है, एक कुत्ता जंगल में से होकर गुजर रहा था। तभी उसने एक शेर को अपनी तरफ आता हुआ देखा। ये देखकर कुत्ता बेहद डर गया और बचने का कोई उपाय सोचने लगा। तभी उसके दिमाग में एक आइडिया आया। उसने पास की पड़ी कुछ हड्डियां चबाना शुरू कर दिया और शेर की तरफ पीठ करके ज़ोर ज़ोर से कहने लगा, आज तो शेर का मांस खाकर बहुत मज़ा आया। सचमुच शेर का मांस तो बड़ा ही स्वादिष्ट होता है। अगर एक और शेर खाने को मिल जाए तो भाई मज़ा ही आ जाए। शेर ने जब ये बात सुनी तो उसने मन ही मन सोचा, अरे ये कुत्ता है या कोई और, इसने तो शेर को भी नहीं छोड़ा और ये तो अब एक और शेर को खाने की सोच रहा है। अगर मैं इसके पास गया तो कहीं ये मुझे भी मार कर ना खा जाए, इसलिए अब यहाँ से भागने में ही भलाई है। और ये सोचकर शेर उल्टे पांव भागने लगा। पास ही एक पेड़ पर बैठा बंदर ये नज़ारा देख लेता है। शेर को इस तरह डरकर भागते हुए देखकर बंदर से रहा नहीं गया और वो शेर का पीछा करने लगा। थोड़ी दूर जाकर बंदर ने भागते हुए शेर से कहा, अरे महाराज, आप इस तरह डर कर भाग क्यों रहे हो? उस कुत्ते ने झूठ बोला था और वो आपको डरा रहा था। मेरा यकीन करो और उस कुत्ते को सबक सिखाओ। शेर बोला, ये तुम क्या बोल रहे हो? मैंने उसे अपनी आंखों से मांस खाते हुए देखा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम मुझे बेवकूफ़ तो नहीं बना रहे हो? बंदर बोला, महाराज, आप एक बार मेरे साथ चलिए तो आपको सारी बात समझ में आ जाएगी। बंदर की ये बात मानकर शेर फिर से उसी जगह जा पहुंचा। शेर और बंदर को साथ आता देखकर कुत्ता फिर से बहुत ज़्यादा डर गया, लेकिन फिर भी वो हिम्मत करके ज़ोर ज़ोर से कहने लगा, इस बंदर को मैंने शेर को बुलाकर लाने को कहा था और देखो अभी तक वापस नहीं आया। वापस आने दो, आज इसको शेर के साथ ही कच्चा चबा जाऊंगा। कुत्ते की ये बात शेर ने फिर से सुनी तो इस बार शेर बहुत ज़्यादा घबरा गया और वो बंदर को कहने लगा, तुमने मुझे धोखा दिया है। तुम मुझे इस तरह कुत्ते का खाना बनाकर लाए हो। मैं तुझे इसकी सज़ा ज़रूर दूंगा। ये कहकर शेर ने फिर से वहाँ से भाग जाने में ही अपनी भलाई समझी और शेर वहाँ से भाग गया। कहानी से शिक्षा, मुसीबत में हिम्मत और समझदारी से ही काम लेना चाहिए। तो दोस्तों, आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी इसे लाइक और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना और आगे भी हमारे दोस्तों में शेयर करना। धन्यवाद।